बगल में ही है, रोड पर ही है। उधर रोड के सेंटर में है ना अपना वो गटर जो है ना, उधर प्रॉब्लम क्या है? वो ऑलरेडी रेलवे बंद कर दिया है, वो स्पेशल रेलवे का है। वो साइड में हमको मतलब नगरपालिका का ये नहीं साइड है। में रखना पड़ेगा, दोनों वॉल के इधर इधर रखेगा तो रेलवे का हमको वो साइड का सर हम लोग देखिए बना आप। नहीं सकते हैं। हेलो इधर हेलो जो दीवार को लग के जा रहा है ना, वो रेलवे का है। नहीं, जो ओपन है वो रेलवे का है। जो अंदर देश और दुनिया के खबर के लिए, अपने मुसीबत के समाधान के लिए एक बार लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट आप ज़रूर करें।